अभी हमारे वीडियो में मैंने आपको इतनी देर शास्त्री सर्कल वाला सीन दिखाया था। अभी आपको घासी कॉलोनी वाला सीन दिखाते हैं। घासी कॉलोनी के अंदर घुस गई। ये कादरी वाली रोड है, आप देख सकते हो। ये बस खड़ी है यहाँ पर। अभी चल रहा है काम सफाई का, पता लग रहा है। ये देख सकते हो और शानदार सफाई। घासी कॉलोनी तो एक नंबर कॉलोनी है जोधपुर की। कौन कहता है घासी कॉलोनी में सफाई नहीं है? देख सकते हो एकदम प्योर सफाई। ये देख सकते हो, ये घासी कॉलोनी का है कादरी वाली रोड।